ओके, सूखी मिट्टी तो भाई कोई भी आपका वैक्यूम क्लीनर खींच देगा, बट यहाँ पे हमारे पास आप देखोगे कितनी मोटी यहाँ पे एक्चुअल में बदरपुर है, एंड ये है पूरा का पूरा गीला। सो इसको अगर इसने खींच दिया ना तो मतलब समझ लो कि इसकी सक्शन पावर बहुत ज़्यादा बढ़िया। और यहाँ पे हमने एक काफ़ी अच्छा खासा चट्टा रखा है ताकि हम सारे को एक साथ साफ करके देखेंगे क्या ये वैक्यूम क्लीनर खींच पाता है या नहीं खींच पाता।